पाकिस्तान में पहली बार नदीम इलेक्ट्रिक स्टोर ले आया एक ऐसा फ्रिज जिसको बिजली की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप आ जाए, मैं आपको दिखाता हूँ। डॉलिंस कंपनी ने लॉन्च कर दिया अपना एक फ्रिज जिसको ना ही सिर्फ बिजली की ज़रूरत है, सिर्फ और सिर्फ एक छोटी सी बैटरी पे ये वर्क करता है। इसके अलावा आप 585 वाट के पैनल पे भी इसको चला सकते हैं। इसके अलावा आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन के ऊपर कि मैं आपको खोल के फ्रिज दिखा देता हूँ अंदर से ये किस तरीके का है। आप ऑब्वियसली इसको फील तो नहीं कर सकते, लेकिन ये बिल्कुल प्रॉपर तरीके से वर्किंग कंडीशन में है। 100 एम्पेयर की बैटरी पे 4 से 6 घंटे काम करता है और एक 585 वाट के पैनल पे भी आप इसको लगा सकते हैं। अभी अपना ऑर्डर्स प्लेस करने के लिए हमारी वेबसाइट, हमारे दिए गए नंबर्स पे भी रब्ता कर सकते हैं। और इसके अलावा अगर आप ऑफलाइन परचेज करना चाहते हैं तो हमारे आउटलेट पे भी आके परचेज कर सकते हैं। थैंक यू।